وأركان الصلاة 14: القيام مع القدرة، وتكبيرة الإحرام، وقراءة الفاتحة، والركوع والرفع منه، والسجود على الأعضاء السبعة، والاعتدال منه، والجلسة بين السجدتين، والطمأنينة في جميع الأركان، والترتيب، والتشهد الأخير، والجلوس له، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والتسليم. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم. قال الله تعالى: فأقيم الصلاة لذكري. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میری یاد کے لیے نماز کو قائم کرو. آج کے درس میں انشاءاللہ نماز کے ارکان اور فرائض کے بارے میں بیان کیا جائے گا. جیسا کہ پہلے گزرا کہ حنابلہ کے نزدیک جو ہم کتاب پڑھ رہے ہیں اس میں 14 فرائض ہیں نماز کے، اور ان کی ترتیب بھی کل گزری، اور انشاءاللہ آج بالترتیب تھوڑی تفصیل کے ساتھ ان فرائض اور ارکان کے بارے میں بیان کیا جائے گا. قبل اس کے کہ درس شروع ہو، ایک یحییٰ بن ابی کثیر کا قول ہے جو شاید پہلے کے درسوں میں گزرا ہے. جیسے کہ آج تھکان دیکھی گئی اسی لیے یہ قول مناسب ہے. یحییٰ ابن ابی کثیر کہتے ہیں، بہت بڑے محدث تھے، لا یستطاع العلم براحت الجسم، جسم کے آرام کے ساتھ علم کو حاصل نہیں کیا جا سکتا، یعنی تھکان تکلیف اس علم کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے. یعنی تکلیف اور پریشانی آئے گی تبھی آپ کے پاس علم آئے گا. کبھی کبھی انسان کو تھکان ہوتی ہے تو یہ انسان کی فطری چیز ہے، اس کے لیے آرام کرے، لیکن اس کے باوجود بھی اس راستے میں چلنے کے لیے تھکان کو برداشت کرنا ضروری ہے. بہرحال ارکان الصلاۃ 14، امام محمد بن عبد الوہاب فرماتے ہیں کہ نماز کے 14 ارکان ہیں. القیام مع القدرہ، پہلا جو رکن ہے، پہلا جو فرض ہے نماز کے فرائض میں سے، القیام مع القدرہ، طاقت اگر ہو تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنا. نماز کے لیے کھڑے ہونا یہ رکن ہے، کھڑے ہو کر نماز پڑھنا. کھڑے ہو کر نماز پڑھنا یہ رکن ہے. اگر کوئی آپ نماز پڑھ رہے ہیں فرض کی نماز اور بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں اور آپ کے پاس طاقت ہے کہ آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھیں، تو ایسی صورت میں آپ کی نماز نہیں ہوگی. اس میں چند مسائل ہیں، انشاءاللہ دلائل کے بعد آ رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور اللہ رب العالمین کے لیے فرمان بردار ہو کر اطاعت کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، یعنی یہ نماز کے بارے میں ہے، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمران بن حسین سے، صلِ قائمہ، کھڑے ہو کر نماز پڑھو، فَإِلَّمْ تَسْتَطِعْ فَجَالِسَا، اور اگر کھڑے ہونے کی طاقت نہ ہو، کسی عذر کی وجہ سے کھڑے نہ ہو سکتے ہوں، تو ایسی صورت میں بیٹھ کر نماز پڑھو. تو پہلے، سب سے پہلے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھو. تو فرض نماز کے اندر کھڑے ہو کر نماز پڑھنا یہ رکن ہے، یہ فرض ہے، لیکن نفل نماز کے اندر رکن نہیں ہے. نفل نماز اگر آپ کے پاس طاقت ہے، اس کے باوجود بھی اگر آپ بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں تو یہ جائز ہے، لیکن جو ثواب ملے گا وہ آدھا ملے گا، ثواب ملے گا وہ آدھا ملے گا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے عمران بن حسین نے پوچھا ان صلاۃ الرجل القاعد، آدمی جو بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اس کی نماز کے بارے میں، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ فلہ نصف اجر القاعد، اجر القائم ہے، اس کے لیے کھڑے ہونے کی نماز کا آدھا ثواب ملتا ہے، یعنی اگر کھڑے ہوں گے، کھڑے ہو کر نماز پڑھیں گے تو پورا ثواب ملے گا، اگر بیٹھ کر نماز پڑھیں گے نفلی نماز کے بارے میں تو آپ کو آدھا ثواب ملے گا. جو کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے نفلی، اور جو بیٹھ کر پڑھتا ہے جان بوجھ کر کے، یعنی اس کے پاس طاقت ہے اس کے باوجود بیٹھ کر پڑھ رہا ہے، تو جائز ہے، لیکن اس کو آدھا ثواب ملے گا. لیکن فرض نماز میں جائز نہیں ہے کسی بھی صورت میں کہ آدمی بیٹھ کر نماز پڑھے، سوائے یہ کہ انسان معذور ہو، انسان بیمار ہو،
या ट्रेन में हो या हवाई जहाज में हो, अगर खड़े होगा तो गिर जाएगा, या सवारी पर हो कोई चारा ही ना हो, ऐसी सूरत में उसको बैठ कर नमाज़ पढ़ना जायज़ है मजबूरी की शक्ल में और उज़्र की शक्ल में। लेकिन अगर सवारी अपनी है और ख़ुद चला रहा हो तो ऐसी सूरत में उस सवारी से उतर कर फर्ज नमाज़ पढ़ना खड़े होकर ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम युसल्ली अला राहिलती अपनी सवारी पर नमाज़ पढ़ते हैसु तवज्जहत, जिस तरफ भी उसका मुँह होता, ये नफल नमाज में। वैज़ा अराद अल फरीदा, जब अल्लाह के रसूल फ़र्ज का इरादा करते नज़ला फस्तक़बल क़िबला, नीचे उतरते और क़िबले की तरफ रुककर नमाज़ पढ़ते। तो फ़र्ज़ नमाज में अगर आपके पास अपनी गाड़ी है उसमें सवार हैं तो ज़रूरी है कि नीचे उतर करके आप नमाज अदा करें। लेकिन आप ट्रेन में जो आपके इख्तियार में नहीं है, हवाई जहाज़ में है, या किसी भी सवारी में जो आपके हाथ में नहीं है और नमाज का वक्त हो गया है, ऐसी सूरत में आपके लिए ज़रूरी है और लाजिम है कि आप, ऐसी सूरत में आपके लिए जायज़ है कि आप बैठकर नमाज़ पढ़ सकते हैं, उज़्र की शक्ल में, बीमार ऐसी शक्ल में। अब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम बैठ कर नमाज़ पढ़ते थे। सैयदा आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल कभी कभार नफल नमाज के बारे में, यानी खड़े होकर नमाज़ पढ़ना ये फ़र्ज़ में रुकन है, फ़र्ज़ नमाज में रुकन है, लेकिन नफल नमाज में रुकन नहीं है, सुन्नत है। नफल नमाज में सुन्नत है, वाजिब नहीं है और न ही फ़र्ज़ है। नफल नमाज अगर आपके पास ताकत है तब भी अगर बैठ कर नमाज़ पढ़ रहे हैं तब भी जायज़ है, लेकिन सवाब आधा मिलेगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम सैयदा आयशा फरमाती हैं कभी कभी बैठ कर नमाज़ पढ़ते, जब 30 या 40, सही हदीस बुखारी में मौजूद हदीस है ये, जब 30 या 40 हदीसें बाकी रहती तो अल्लाह के रसूल खड़े होते फिर रुकू करते, और कभी ऐसा करते कि अल्लाह के रसूल खड़े होकर नमाज़ पढ़ रहे हैं बाद में बैठ जाते, थोड़ी देर तलावत करते बाद में बैठ जाते, तो ये भी जायज़ है, ये दोनों तरीके जायज़ है, लेकिन नफली नमाज में। लेकिन क्या अल्लाह के रसूल का सवाब आधा मिलता है अल्लाह के रसूल को जैसे हमको मिलता है? नहीं, अल्लाह के रसूल का सवाब अगरचे आपके पास कोई भी उज़्र ना हो यानी नफली नमाज में, तब भी आपको पूरा पूरा सवाब ही मिलता है। अब्दुल्लाह बिन आमर कहते हैं कि मुझे बयान क्या गया, यानी मुझे किसी ने हदीस बयान की कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो बैठ कर नमाज़ पढ़ता है अला नसफ़ सला तो उसका सवाब आधी नमाज का है। तो मैं एक दिन आया तो देखा कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फवजत युसल्ली व क़ायद, तो मैंने देखा अल्लाह के रसूल को बैठ कर नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो कहा कि मैंने अपना हाथ अल्लाह के रसूल के सर पर रखा, तो अल्लाह के रसूल ने ताजुब से पूछा मालक या अब्दुल्लाह बिन आमर, क्या हो गया, तुम किस चीज़ के ताजुब कर रहे हो? कहा कि अल्लाह के रसूल मैंने सुना है कि आपने कहा है कि बैठ कर नमाज़ पढ़ने वाले के लिए आधा सवाब मिलता है और आप वन तसल्ली जालिसन और आप बैठ कर नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो मुझे अफसोस है कि आपको आधा सवाब मिलेगा, यानी अल्लाह के रसूल से इतनी मोहब्बत कि अल्लाह के रसूल को कुछ भी सवाब कम न मिले और आपने ये कहा है। तो अल्लाह के रसूल हमारे अजल वला के लस तो अहदिकुम, तुम्हारी बात सही है, मैंने सही बताया, इस तरह कहा है, लेकिन मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ। यानी उल्मा कहते हैं कि इसका मतलब और माना यह है कि अल्लाह के रसूल को मुकम्मल सवाब मिलता है, ये अल्लाह के रसूल की खसूसियत है कि अल्लाह के रसूल को अगर बैठ कर नमाज पढ़ें बगैर उज़्र के तब भी पूरा पूरा सवाब मिलता है। अब आदमी अगर सफ़र पर है या उज़्र की हालत में है, बीमार है, तो ऐसी सूरत में उसको पूरा पूरा सवाब मिलता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इज़ा अमरद अल-अब्द औ साफर कुतिब लहू मिस्लु मा कान यअमलु मुकीमन सैहन, कि जब आदमी बीमार हो जाए या सफ़र में हो और वो इबादत जो कर रहा है आधी आधी कर रहा है तो उसको पूरा पूरा सवाब मिलता है। जिस तरह से इकामत की हालत में, तंदुरुस्ती हालत में नमाज पढ़ता था, इबादत करता है, वैसे ही उसको पूरा सवाब मिल जाता है। यानी उज़्र की हालत में अगर बैठ कर नमाज़ पढ़ रहे हैं या किस तरह से पढ़ रहे हैं तो ऐसी सूरत में हमको पूरा पूरा सवाब मिलेगा। बगैर उज़्र के अगर बैठ कर नमाज़ पढ़ेंगे नफली नमाज तो ऐसी सूरत में हमको आधा सवाब मिलेगा। तो ये अल्लाह का फजल व करम है कि आदमी हमेशा इबादत करते रहे, बीमार हो गया या कोई उज़्र पेश आया तो ऐसी सूरत में हमको पूरा पूरा अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाब देगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो ये खड़े होकर नमाज पढ़ने के बारे में, तो खड़े होकर नमाज पढ़ना फ़र्ज नमाज में रुकन है, नफली नमाज में सुन्नत है। अगर नफली नमाज में आप जानबूझकर बैठ कर नमाज़ पढ़ेंगे तब भी जायज़ है और आपको आधा सवाब मिलेगा। लेकिन अगर आपके पास कोई उज़्र है, बीमार हैं या कोई वजह है, सफ़र में ट्रेन में खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते हैं, तो ऐसी सूरत में आपको मुकम्मल सवाब मिलेगा।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر بیٹھ کر نماز پڑھیں گے تو ان کو پورا پورا ثواب ملے گا. یہ تو یہ نماز کے رکنوں میں سے ایک رکن ہے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا. اس سلسلے میں کوئی سوال ہے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے اس کے بارے میں؟ اس کے بعد دوسرا رکن ہے والتکبیر. نماز کے اندر دوسرا رکن ہے تکبیر کہنا، اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کرنا. تکبیر یہ نماز کا رکن ہے، پہلی تکبیر جس کو تکبیرہ تحریمہ کہتے ہیں. تکبیرہ تحریمہ، تکبیرہ تحریمہ کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ سے جب آدمی نماز کے اندر داخل ہوتا ہے تو اس میں ساری چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، کھانا پینا بات کرنا سب چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، اس وجہ سے اس کا نام تکبیرہ تحریمہ ہے. اور یہ تکبیرہ تحریمہ یہ رکن ہے، یہ فرض ہے. اگر آدمی نماز کے اندر داخل ہوا ایسے ہی ہاتھ باندھ لیا اور تکبیر نہ کہی تو ایسی صورت میں اس کی نماز باطل ہے. ضروری ہے کہ وہ اس کو دوبارہ تکبیر کہے اور اپنی نماز شروع کرے. تو تکبیرہ تحریمہ یہ رکن ہے اور فرض ہے، اس کے بغیر نماز قائم ہی نہیں ہوگی. اللہ کے رسول نے فرمایا مفتاح الصلاۃ الطہور و تحریمہا تکبیر و تحلیلہا تسلیم. نماز کی کنجی پاکی ہے اور نماز کے اندر حرام کرنے والی چیز تکبیر ہے، یعنی اللہ اکبر ہے، اور نماز کو حلال کرنے والی یعنی نماز ختم کب ہوگی وہ سلام ہے. اور اللہ نے فرمایا وربک فکبر، اور اپنے رب کی تعظیم بیان کرو. تو اس میں سے کچھ علماء استدلال کرتے ہیں کہ یہاں پر مراد نماز کے اندر تکبیر کہنا ہے، اگر جو اس کا عام معنی بھی ہے لیکن نماز کے اندر تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہہ کر نماز پڑھنا یہ رکن ہے اور فرض ہے، اس کے بغیر نماز قائم نہیں ہوگی. اب جو لفظ کہا جائے گا وہ اللہ اکبر، اللہ اکبر یہ اکثر کے نزدیک، لیکن امام شافعی کہتے ہیں کہ جائز ہے کہ آدمی اللہ اکبر یعنی الف اکبر پر لام الف لام لگا دے تبھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ اللہ کے رسول اللہ اور اکبر دونوں کا الگ الگ پڑھتے، یعنی اس پر الف لام نہیں رہتا تھا. اللہ اکبر دونوں کو ملا کر پڑھیں گے لیکن اس پر الف لام نہیں ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر. تو یہ ضروری اور لازم ہے. احناف کے یہاں کوئی بھی لفظ تعظیم والا جس میں اللہ کی بڑائی بیان کی جا رہی ہو تو کہنا جائز ہے، جیسے اللہ العظیم اللہ الجلیل کوئی بھی لفظ، یعنی اکبر کے علاوہ کوئی بھی لفظ، سبحان اللہ الحمدللہ کوئی بھی لفظ جس میں اللہ کی تعظیم ہو تو وہ لفظ، اس لفظ سے نماز کو شروع کرنا جائز ہے. لیکن ان کا یہ فعل صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، سنت کے خلاف ہے. ان کی دلیل کیا ہے کہ نماز کو شروع کرنا یہ تعظیم ہے، تو کسی بھی لفظ سے جس میں تعظیم ہو اللہ کی بڑائی ہو شروع کر سکتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ کا عمل، اللہ کے رسول ہمیشہ جیسے کہ سیدہ عائشہ کہتی ہے کان یفتتح الصلاۃ بالتکبیر، کہ اللہ کے رسول اپنی نماز کو تکبیر سے شروع کرتے تھے، اور تکبیر سے مراد یہاں اللہ اکبر ہے. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے اس صحابی سے کہا جس صحابی نے نماز کے اندر بھول چک کی تھی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا اذا قمت الى الصلاۃ فکبر، جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو تکبیر کہو، اللہ اکبر کہہ کر نماز پڑھو. لیکن احناف کہتے ہیں کہ فکبر کا معنی تعظیم کرنا ہوتا ہے، اللہ کی بڑائی بیان کرو، تعظیم بیان کرو. یہ لغت کے اعتبار سے معنی صحیح ہے، لیکن اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز کے لیے کس طرح کے الفاظ استعمال کیے وہ دیکھنا ہے. تو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی نماز کے بارے میں جن لوگوں نے نماز بیان کی ہے تو کہتے ہیں انہوں نے یہ ذکر کیا کہ اللہ کے رسول اللہ اکبر کہہ کر نماز کو شروع کرتے ہیں. تو اسی لیے صحیح اور راجح یہی ہے کہ اللہ اکبر کہا جائے اور اسی پر عمل ہے، سوائے تھوڑا سا اختلاف. جی تو یہ تکبیرہ تحریمہ ہے. اب اس کے علاوہ انشاءاللہ واجبات یا سنن میں جب بات آئے گی تو جو دوسری تکبیر ہیں تو وہ کچھ علماء کہتے ہیں کہ واجبات ہیں، کچھ کہتے ہیں سنن ہیں، بہرحال وہ اپنی جگہ پر چیز آئے گی. تکبیر کے بارے میں کوئی سوال؟ جی جی نہیں، وہ سنت میں سے ہے، ہاتھوں کو اٹھانا رفع الیدین یہ سنت میں سے ہے، پہلے تکبیر میں بھی نہیں، کچھ اختلاف تو ہوگا ہی، لیکن تکبیر یہ رکن فرض ہے. لیکن کسی نے بھی رفع الیدین کو رکن فرض نہیں کہا ہے، یا جو یا تو واجبات واجب میں پہلا یا سنت میں، بس فرض اور رکن نہیں ہے. ہاں
अगर तकबीर तहरीमा भूल गया तो ऐसी सूरत में उसको नमाज़ दौड़ानी पड़ेगी। इसीलिए यहाँ पर एक सवाल है कि अगर आदमी रुकन भूल गया नमाज के अंदर तो क्या करेगा, तो अहनाफ के यहाँ सजदा सौ भी करेगा लेकिन उसके साथ साथ क्या होगा कि पूरी रकात को दोहराएगा। अहनाफ की पूरी रकात, अगर आपने अभी आप नमाज के लिए खड़े हुए और अल्लाह अकबर नहीं कि ऐसे हाथ बांध लिया, तो ऐसी सूरत में आपके लिए अभी इम्कान है, ताकत है कि आप फिर से अल्लाह अकबर कह दें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आप सजदे में चले गए या दूसरी रकात के लिए खड़े हो गए और आपको याद आया कि मैंने नमाज के अंदर तकबीर तहरीमा नहीं कही है, तो अहनाफ की पूरी नमाज आपकी बातिल हो जाएगी, या आप दो रकात पढ़ लिए पूरी रकात नमाज बातिल हो जाएगी। लेकिन जमहूर कहते हैं कि अगर कोई रुकन छूट गया तो वो रकात जिसमें रुकन छूट गया है उसको सिर्फ दोहराया जाएगा। यानी मिसाल के तौर पर आप दूसरी रकात में गए और आपको मालूम हुआ कि पहली रकात में मैंने सजदा नहीं किया था, भूल गया था, तो सजदा रुकन है, तो ऐसी सूरत में सिर्फ आप उस रकात को दोहराएंगे, पूरी नमाज को नहीं दोहराएंगे शुरू से। बहरहाल लेकिन रुकन छूट गया तो नमाज या तो पूरी बातिल है, जैसे अहनाफ की यहाँ वो रकात जिसके अंदर रुकन छूट गया वो बातिल है, उसके बाद आप सजदा सहव करेंगे। तो अगर तकबीर तहरीमा छूट गई है तो ज़रूरी है कि आप वापस उसको लेके आएँ, और आपकी नमाज जो बगैर तकबीर तहरीम की पढ़ी है वो नमाज़ बातिल है, क्योंकि तकबीर तहरीमा रुकन है। और रुकन ऐसी चीज़ है कि अगर आदमी भूल जाए तब भी वापस लाना ज़रूरी है, इसी तरह शर्त भी। लेकिन जो वाजिबात चीज़ें होती हैं अगर वो आप भूल गए और नहीं किए तो ऐसी सूरत में सजदा सहव के ज़रिए उसको मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन रुकन या फर्ज छूट गया तो आप उसको दोहराएँगे रुकन को, पूरे रकात को साथ साथ में सजदा सहव भी करेंगे। अगर सजदे की हालत को कोई जॉइन करता है और तो उस वक्त से पहले ये तकबीर तहरीमा, हाँ तकबीर तहरीमा नमाज की दाखिले के लिए, और फिर एक और फिर उसको सजदे में जाने फिर सजदे में जाएगा। नमाज के लिए शुरुआत ज़रूरी है कि आप अल्लाह अकबर कहें पहले खड़े होकर, और इसीलिए उलमा ने शर्त लगाई है कि तकबीर तहरीमा उसके लिए शुरू है। उसमें से एक शर्त यह है कि आदमी खड़े होकर तकबीर तहरीमा कहे, खड़े होकर तकबीर तहरीमा कहे। तो बैठ के नमाज पढ़ते हैं उनके लिए क्या? नहीं, वो अगर उज़्र की हालत में है तो ऐसी सूरत में कोई हर्ज नहीं है, तो ऐसी सूरत में कोई हर्ज नहीं है। इसी तरह अगर वो नफली नमाज है तो, लेकिन फ़र्ज़ नमाज के लिए ज़रूरी है एक शर्त यह है कि आदमी खड़े होकर तकबीर तहरीमा कहे। हाथ बांधना और तकबीर यानी क्या हम करके नहीं, वो हमारी भी ऐसी आदत, हम सबकी अक्सर की आदत है, लेकिन क्या मसला है मैं इंशाल्लाह यानी दूसरी मतलब बताऊंगा इंशाल्लाह। लेकिन वो तकबीर तहरीमा आप नमाज में दाखिल हो गए, तकबीर तहरीम का अगर खड़े होकर फिर आप सजदे में जा सकते हैं, जैसे अबू बकर सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तकबीर तहरीमा कहते हुए खड़े होकर तकबीर तहरीम की और फिर रुकू में चले गए। तो खड़े होकर तकबीर तहरीमा ये शर्त है फ़र्ज़ नमाजों में, बाद में हाथ बांधना जैसे कि गुजरा कि ये रुकन और फ़र्ज़ नहीं है, रुकन और फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन तकबीर तहरीमा ये रुकन और फ़र्ज़ है। लेकिन इंशाल्लाह इसकी वजाहत के लिए और मौका दीजिए इंशाल्लाह, उसको देखकर बताएंगे इंशाल्लाह। बैठ कर नमाज़ पढ़ना, कैसे पढ़ना? बैठ कर या तो आप चारों जानों पर बैठे ये भी जायज़ है, या जिस तरह तशहुद में आप बैठते हैं, तशहुद में बैठते हैं इस तरह से भी जायज़ है। यानी कुछ सहाबा कराम से मरवी है कि वो चार जानों पर बैठते थे, यानी जिस तरह से आदमी पैर के ऊपर बैठता है इस तरह से ये भी जायज़ है, और इसी तरह तशहुद में बैठकर तब भी जायज़ है। दोनों तरीके उलमा ने बताए हैं बैठ कर नमाज पढ़ने के लिए। मांडी डाल के बैठते हो कुछ लोग बैठते, कैसे मांडी डाल के बैठते हो? मांडी क्या चीज़ है? हाँ यही तो मैं कहता, चार जानू पर इस तरह से, चार जानू यानी पैरों पर बैठना, ये हाँ इसी तरह से, हाँ जैसे जो हमारी जबान में पालखी खुलता है उसको पालखी पालखी लगा के बैठना, नहीं उसको ऐसे जब पैरों को सुकड़ देते हैं और उस पर बैठ जाते हैं, जिस तरह हम लोग खाना खाते हैं, तो इस तरह से भी जायज़ है, और इस तरह से तशहुद में जिस तरह बैठते हैं इस तरह से भी जायज़, दोनों तरीके उलमा ने बताए हैं जी। कुर्सी पर बैठते जो पढ़ते हैं
कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने के बारे क्या है? पूछ रहे हैं जी जी, आपने कहा कि कुरान पर बैठना है जैसे मांगी रहती है जी जी, ऐसा बैठते हैं या तशहुद में ऐसा बैठते हैं, ऐसा बैठते नहीं, कुर्सी पर बैठ कर नमाज तो पढ़ना जायज़ है, पढ़ना तो जायज़ है। जो ऐसा करते हैं आधा खड़ा रहते हैं, रुकू तक खड़े रहते बाद में बैठते हो, नहीं नफली नमाज है, नफली नमाज रही तो कितना आधा सवाब मिलेगा उसमें? हाँ, अगर बगैर उजर के तो, अगर नफली नमाज है खड़े रह के आधा पढ़ रहे आधा बैठ के पढ़ रहे तो तब भी जायज़ है, जैसे कि अल्लाह के रसूल करते थे, अल्लाह के रसूल बैठ कर नमाज पढ़ते, बाद में जब कुछ आयतें बाकी रहती 40 या 30 या तकरीबन इसके करीब, तो अल्लाह के रसूल खड़े होकर और फिर रुकू करते, या खड़े होते फिर बाद में बैठ जाते, दोनों तरीके जायज़ है नफल नमाज में। सवाब आधा मिलेगा या पूरा मिलेगा? हम लोगों को आधा मिलेगा अगर बगैर उज़्र कहते हो, लेकिन अल्लाह के रसूल को पूरा सवाब मिलेगा। जी जज़ाकल्लाह खैर। तीसरा जो रुकना है वल किरात, वल किरा नमाज के अंदर कुरान को पढ़ना या किरातुल फातिहा, तीसरा रुकना है सूरह फातिहा को पढ़ना। अब सूरह फातिहा को नमाज के अंदर पढ़ना, एक तो आदमी मुनफरिद हो या इमाम हो, ऐसी सूरत में तमाम अइमा के नज़दीक इमाम मालिक, शाफई, अहमद, सूरह फातिहा पढ़ना रुकन और ज़रूरी है, अगर आदमी अकेला हो या इमाम हो, ऐसी सूरत में सूरह फातिहा पढ़ना रुकन और फ़र्ज़ है, अगर आदमी नहीं पढ़ा तो उसकी नमाज नहीं होगी, अगर याद है तो उसकी नमाज नहीं होगी, सिवाय अहनाफ के यहाँ, तो उनके यहाँ अगर सूरह फातिहा पढ़ना है लेकिन अगर सूरह फातिहा के अलावा कोई भी चीज़ पढ़े कुरान में से तो आपकी नमाज सही हो जाएगी। और उनकी दलील क्या है अहनाफ की, कि अल्लाह ने फरमाया फ़करऊ मा तयस्सर मिनल कुरान, फ़करऊ मा तयस्सर मिनल कुरान, जो कुरान में आसान हो उसको पढ़ो, चाहे सूरह फातिहा हो या कोई भी चीज़ हो। और दूसरी दलील है कि उस सहाबी से अल्लाह के रसूल ने कहा जो नमाज के अंदर भूल गया था, उसमें अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया सुम मकरा मा तयस्सर मिनल कुरान, फिर पढ़ो नमाज के अंदर जो तुम्हारे लिए आसान हो, तो ये उनकी दलील है। जमूर की दलील क्या है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला सलाता ले मन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज नहीं जो शख्स नमाज के अंदर सूरह फातिहा न पढ़े, तो ये दलील है जमूर की। इसी तरह दूसरी दलील अबू हुरैरा की रवायत है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया मन सल्ला सलातन, जिसने कोई नमाज पढ़ी और उसके अंदर सूरह फातिहा नहीं पढ़ी, या कोई नमाज सूरह फातिहा के बगैर नहीं होती है, इस तरह से भी मरवी अबू हुरैरा से, तो जिसने कोई नमाज पढ़ी और उसमें सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो अल्लाह के रसूल फरमाया फ़ैया खेदाजुन या खेदाजुन या खेदाजुन सलासन गैर उतमामिन, कि जिसने कोई नमाज पढ़ी जिसमें सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो वो अधूरी है, नाकिस है, नाकिस है, पूरी नहीं है। तो ये जमूर की दलील है कि फ़र्ज़ नमाज में, चाहे फ़र्ज़ या नफली, हर किसी भी नमाज में सूरह फातिहा पढ़ना रुकन और फ़र्ज़ है, सूरह फातिहा पढ़ना रुकन और फ़र्ज़ है। लेकिन अहनाफ के यहाँ कोई भी चीज़ आप पढ़ सकते हैं कुरान में से, और उनकी दलील में, लेकिन राज़ कौल इसमें क्या है, जमूर का कौल है, जमूर का कौल है, क्योंकि कुरान की आयत अगरचे आम है लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का अमल, इसी तरह अल्लाह के रसूल की यह अहदीस जिसमें साफ वाज़े है कि अल्लाह के रसूल ने यह हुक्म दिया, तो जो कुरान की उमूमियत है उसको इन अहदीस ने ख़ास कर दिया। इसी तरह जिस जो आदमी भूल गया था उसमें भी एक लफ्ज़ है सुमकरा बे उम्मिल कुरान, फिर उम्मुल कुरान को पढ़ो, उस मुराद सूरह फातिहा है, उम्मुल कुरान सूरह फातिहा का नाम है। लेकिन कुछ उलमा कहते हैं कि ये लफ्ज़ जो उम्मुल कुरान का लफ्ज़ है उस हदीस में जिसमें सहाबी को अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया था, तो वो लफ्ज़ शाज है, उसमें इसहाक़ बिन अब्दुल्लाह एक रावी है, उन्होंने सिर्फ रिवायत किया, किसी और रावी ने रिवायत नहीं किया है। बहरहाल लेकिन इसके अलावा दूसरी दलीलें मौजूद हैं, जैसे ला सलात अलैहि मल्लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज नहीं जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी। ये मसला हुआ किसके बारे में, अगर आदमी अकेला नमाज पढ़ रहा है या इमाम की सूरत में, तो ऐसी सूरत में अक्सर नज़दीक सूरह फातिहा रुकन और फ़र्ज़ है अगर आपको याद है। लेकिन अगर किसी शख्स को सूरह फातिहा याद नहीं है तो उसका क्या हुक्म है,
جیسے کچھ لوگ نئے مسلمان ہوتے ہیں ان کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہوتی ہے لیکن نماز ان پر فرض ہے تو کیا کریں گے؟ تو علماء کہتے ہیں کہ اگر اس کو کوئی قرآن اور یاد ہے، سورہ اخلاص یاد ہے یا کوئی بھی چیز یاد ہے سورہ فاتحہ کے علاوہ، تو سورہ فاتحہ کی مقدار میں وہ اتنا قرآن پڑھے گا. اگر اس کو سورہ فاتحہ کی مقدار میں یاد نہیں ہے بلکہ دو تین آیتیں یاد ہیں، جیسے الف لام میم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، اتنا یاد ہے تو ان کو اتنی مرتبہ دہرائے گا کہ سورہ فاتحہ کی مقدار میں ہو جائے. اگر اتنا بھی قرآن یاد نہیں ہے، کچھ بھی یاد نہیں ہے، تو پھر کیا کرے گا؟ تو ایک حدیث ہے جس کو کچھ علماء نے حسن کرا دیا ہے کہ ان کا نما قرآن و الا فحمد اللہ، اگر تمہارے پاس قرآن ہو تو قرآن پڑھو نماز کے اندر، اگر وہ نہ ہو تو اللہ کی تعریف بیان کرو. تو اگر آدمی کو کچھ بھی قرآن یاد نہیں ہے، خاص کر کے جو نیا مسلمان ہوتا ہے، تو کیا کرے گا؟ تو ایک حدیث میں اللہ کے رسول نے سکھایا ہے فقل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اکبر. اگر یہ بھی یاد نہیں ہے، ایسی اللہ اکبر یاد ہے یا لا الہ الا اللہ یاد ہے، تو ان کلمات کو دہرائے گا، ان کلمات کو دہرائے گا اتنی مقدار میں کہ کیا ہے کہ سورہ فاتحہ کے وقت ہو جائے. اگر یہ نہ ہو سکے، یعنی کچھ بھی یاد نہیں اس کو، کچھ بھی نہیں جانتا ہے، یہ ہم لوگ اس چیز کو تصور نہیں کر سکتے ہیں. لیکن جو لوگ دوسرے ملکوں میں ہیں، جن کو ایک لفظ بھی عربی کا یاد نہیں ہے، نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، ان کو ایک لفظ بھی نہیں یاد ہوگا، ایسا بھی ہے. تو علماء نے جو مسائل بیان کیے ہیں امت کی سمجھانے کے لیے کہ کس طرح سے مسائل حل کیے جاتے ہیں، تو اگر اس کو کچھ بھی یاد نہیں ہے تو وہ کھڑے رہے گا، کیونکہ کھڑا ہونا رکن ہے اور فرض ہے، تو کھڑا رہے گا اتنی مقدار تک کہ سورہ فاتحہ مکمل ہو جائے. کیونکہ ایک رکن جب آدمی کو نہیں، اس میں عاجز ہے، کمزور ہے، اس کی مجبوری ہے، تو وہ رکن اس سے ساکت ہو جاتا ہے. جیسے کھڑے ہونا نماز کے اندر رکن ہے، لیکن آدمی بیمار ہے تو کیا کرے گا؟ بیٹھ کر نماز پڑھے گا، تو وہ رکن اس سے ساکت ہو گیا عذر کی حالت میں. تو اسی طرح سورہ فاتحہ اگرچہ رکن ہے لیکن آدمی کے پاس عذر ہے، اس کو کچھ بھی یاد نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ اتنی مقدار تک کھڑے رہے گا. اور کچھ علماء نے بیان کیا کہ وہ اپنی زبان میں اس کا ترجمہ کرے گا، لیکن بہرحال یہ اقوال ہیں. اس صورت میں جب آدمی کو سورہ فاتحہ یاد نہ ہو، اکیلے کی صورت میں یا امام ہو، یا امام ہو، لیکن امام کی شکل میں یہ چیز نہیں ہوگی، کیونکہ امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ قرآن پڑھے اور اس کے پاس مقتدی ہوں گے. لیکن بہرحال یہ اقوال ہیں کہ اگر آدمی کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے تو یہ شکل ہے. اب دوسرا مسئلہ ہے، اگر آدمی امام کے پیچھے ہے، مقتدی ہے، تو اس کے لیے سورہ فاتحہ کیا کیا حکم ہے؟ یہ مسئلہ ہم لوگوں سے بڑا ہے، لیکن پھر بھی یہ جو درس ہے یا کتابیں پڑھائی جاتی ہیں سیکھنے سکھانے کے لیے، اور علماء نے جو اقوال بیان کیے ہیں، ذکر کیے ہیں یا حدیثیں بیان کیے ہیں، وہ بھی ہمارے لیے بیان کیے ہیں تاکہ ہم سیکھیں، سکھائیں، دوسروں تک پہنچائیں. تو مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ ایک مسئلے کو پیش کرنا ایک الگ چیز ہوتی ہے، کسی مسئلے کو اختیار کرنا یہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. تو سورہ فاتحہ کے بارے میں علماؤں کا اختلاف ہے، کس کے لیے؟ مقتدی کے بارے میں. کس کے بارے میں؟ مقتدی. جب آدمی امام کے پیچھے ہو تو سورہ فاتحہ پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا؟ سورہ فاتحہ پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا؟ تو شافعیوں کے نزدیک، انشاءاللہ اس کی تفصیل کے لیے امید ہے کہ کوئی خاص وقت نکالا جائے سورہ فاتحہ کے بارے میں، اس کی تفصیل پوری، اس کی تفسیر، اسی طرح اس کی فضیلت، کیونکہ سورہ فاتحہ ایک عظیم سورت ہے، اس کے ذریعے دم کرنا، جھاڑ پھونک کرنا، بہت سارے اس کے اندر مسائل ہیں، نماز کے اندر رکن ہے، تو بہت سارے اس کے اندر چیزیں ہیں. لیکن بہرحال یہاں پر جو مقدار متعین ہے کہ وہ رکن ہے، تو اس کے بارے میں اسے بیان کیا جائے گا. تو امام کے پیچھے اگر آدمی مقتدی ہے، تو ایسی صورت میں امام شافعی کے نزدیک آدمی امام ہو یا مقتدی ہو، سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری اور لازم ہے. کن کے نزدیک؟ شافعیوں کے نزدیک سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے ہر حالت میں، چاہے امام ہو یا مقتدی ہو. اور ان کی دلیل جو پہلے گزری ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس میں امام بھی آ گیا اور مقتدی بھی آ گیا، کوئی بھی مستثنا چیز نہیں ہے. اور دوسری دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کی، کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ایک مرتبہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، فثقلت علیہ القراۃ، تو اللہ کے رسول پر قرات بھاری لگی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا لعلکم تقرؤون خلفی، تم لوگ میرے پیچھے کچھ پڑھتے ہو؟ تو کہا کہ ہاں. صحابہ کرام نے جواب دیا کہ ہاں ہم لوگ پڑھتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب، تم کچھ بھی مت پڑھو سوائے سورہ فاتحہ. تو اس میں سورہ فاتحہ کا استثناء ہو گیا، سورہ فاتحہ کا
استثناء ہو گیا کہ سورہ فاتحہ تم پڑھو کس کے لیے؟ مقتدی کے لیے. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا من صلی صلاۃ لم یقرأ فیہا بفاتحۃ الکتاب فلا صلاۃ لہ، جس نے کوئی نماز پڑھی اس کے اندر سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو اس کی نماز نہیں ہے. تو یہ امام شافعی کی دلیل ہے کہ مقتدی کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ بھی سورہ فاتحہ پڑھے. مالکیوں کے نزدیک، جو مالکی ہیں ان کے نزدیک سورہ فاتحہ سری نماز میں پڑھنا مستحب ہے. شافعی کے نزدیک سری ہو یا جہری، ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے، چاہے آستے والی نماز ہو، ظہر عصر ہو یا مغرب عشاء فجر ہو، سب میں ضروری ہے. مالکیوں کے نزدیک جو سری نماز ہے ظہر اور عصر میں نماز سورہ فاتحہ پڑھنا مستحب ہے، لیکن جہری میں مکروہ ہے، جہری میں مکروہ ہے، یعنی بہتر چیز نہیں ہے. اور ان کی دلیل کیا ہے؟ ان کی دلیل ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو. تو جب امام قرآن پڑھ رہا ہے، ان کی دلیل ہے جب امام قرآن پڑھ رہا ہے تو ایسی صورت میں اللہ نے ہمیں قرآن، چاہے امام ہو یا کہیں بھی ہو، عام ہے حکم، اگرچہ اس کا سبب نزول خاص ہے، اس کا شان نزول ہے، لیکن پھر بھی العبرہ بعموم لفظ لا بخصوص سبب، کہ عبرت لفظ کے عام کے معنی کے اعتبار سے ہے. تو اس میں حکم دیا گیا ہے کہ ہم جب قرآن پڑھا جائے تو ہم خاموش رہیں. تو سری نماز میں تو ہم نہیں سنتے قرآن، لیکن جہری میں سنتے ہیں، مالکی کہتے ہیں، تو ایسے ہمیں خاموش رہنا پڑے گا، ایسی صورت میں ہمیں خاموش رہنا پڑے گا. اور اسی طرح ان کی ایک دلیل ہے جو امام مسلم کہتے ہیں، وہ صحیح الہندی ویدا قرا فارسی، تو جب امام پڑھے تو خاموش رہو، تو خاموش رہو، یہ ان کی دلیل ہے مالکی نزدیک. جہری میں، سری میں یہ نہیں دلیل ہے، یعنی جہری میں پڑھنا جائز نہیں ہے مالکی نزدیک، مکروہ ہے، سری میں پڑھنا مستحب ہے. اب حنابلہ کے نزدیک ان کی یہاں سری اور جہری میں پڑھنا مستحب ہے، لیکن جہری میں ان کی یہاں جب امام خاموش رہے گا تب پڑھے گا، یا امام خاموش رہے گا بعد میں، یا جب امام ایک آیت پڑھ لیا بعد میں جو وقت ہے اس میں پڑھے گا. لیکن حنابلہ کے کچھ ائمہ، خاص کر متاخرین جیسے ابن باز، ابن عثیمین رحمہ اللہ، کہتے ہیں کہ اگر وقت نہ ملے، امام جلدی جلدی پڑھ رہا ہو، تو ایسی صورت میں وہ امام کے ساتھ پڑھے گا، کوئی حرج نہیں ہے. یعنی اگر امام آہستہ آہستہ پڑھ رہا ہے تو ایسی صورت میں جہاں پر امام رکے گا وہاں پڑھے گا، یا امام نے سورہ فاتحہ کے بعد خاموشی اختیار کی، اس لیے ان کے یہاں یہ بھی سکتا ہے خاموش رہنا، تو وہاں اس جگہ میں پڑھ لے گا. لیکن یہ سکتا ثابت نہیں حدیث سے، حدیث میں صرف پہلا سکتا تکبیر تحریمہ کے بعد سورہ فاتحہ کے درمیان ثابت ہے، جس میں اللہ کے رسول دعا استفتاح پڑھتے تھے. تو اس میں اگر وہ بھی وقت نہیں مل رہا ہے تو اس صورت میں وہ کہتے ہیں کہ امام کے ساتھ پڑھ لے گا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ متاخرین حنابلہ کے نزدیک سورہ فاتحہ پڑھنا رکن ہے، لیکن حنابلہ کے نزدیک اختلاف ہے سورہ فاتحہ رکن ہے یا واجب ہے، یعنی امام مقتدی کے لیے. جی جی، یعنی ہو سکتا ہے کچھ ہو جن کے لیے واجب ہو. امام احمد بن حنبل جو حدیث ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہتے ہیں کہ یہ جب آدمی اکیلا پڑھے، وہ تعویل کرتے ہیں امام احمد بن حنبل، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کہا کہ پڑھنا یہ افضل بہتر ہے، پڑھنا افضل اور بہتر ہے. تو یہ حنابلہ کے نزدیک. احناف کے یہاں سری نماز یا جہری، اور یہ حنابلہ کی دلیل کیا ہے؟ وہی دلیل جو مالکیوں کی ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اور اسی طرح اللہ کے رسول نے استثناء کیا سورہ فاتحہ کی، جو عبادہ بن صامت کی روایت گزری کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم میرے پیچھے بھی نماز پڑھتے ہو، نماز کے اندر کچھ پڑھتے ہو؟ کہا ہاں، کہ نہ پڑھو الا بفاتحۃ کے سوائے سورہ فاتحہ کے. تو کہا کہ سورہ فاتحہ اللہ کے رسول نے استثناء کیا کہ نماز کے اندر آدمی پڑھ سکتا ہے، اور جو آیت کے اندر ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو، تو سورہ فاتحہ کے علاوہ کی بات ہے، کیونکہ قرآن کو اس حدیث نے خاص کر دیا کہ سورہ فاتحہ پڑھنا جائز ہے اور چیز جائز نہیں ہے. یعنی امام دوسری قرات کر رہا ہے سورہ فاتحہ کے علاوہ، تو سورہ فاتحہ آپ نے پڑھ لی تو دوسری چیز آپ مت پڑھیں، صرف سورہ فاتحہ ہی پڑھیں، جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب. تو امام کے پیچھے صرف سورہ فاتحہ ہی پڑھی جائے گی، جو پڑھنے کے قائل ہیں وہ صرف سورہ فاتحہ کے قائل ہے، کوئی دوسری چیز نہیں پڑھی جائے گی، صرف سورہ فاتحہ. اور دعا استفتاح تو جائز ہے، لیکن قرآن میں، ہاں سری نماز میں بھی صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے، لیکن سری میں کچھ علماء کہتے ہیں کہ اور بھی پڑھ لیں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر قرآن نہیں پڑھا جا رہا ہے.
लेकिन अक्सर कर सिर्फ सूरह फातिहा ही पढ़ जाएगी। दुआ इस्तिफ्ताह अल्लाहुम्मा बाद बैन बैन खता आया है जी, हाँ ये भी है, ये अल्लाह के रसूल रात में पढ़ते थे और इसमें फ़र्ज में पढ़ना जायज़ है, ये भी है। लेकिन इस हदीस में थोड़ा कलाम है, लेकिन हज़रत उमर से ही साबित है। उसमें एक आबदा रावी है, वो हज़रत उमर से रिवायत करते हैं, वो मुस्लिम में रिवायत मौजूद है, लेकिन आबदा ने हज़रत उमर बिन खत्ताब से नहीं सुना है कि कान यजहर बिहाल कलिमा सुबहानकला बिहम्दिक, लेकिन वो उसमें कहता है। बहरहाल लेकिन ये भी कुछ उलमा ने इस हदीस को हसन करा दिया और कहे ये भी दुआ पढ़ना जायज़ है। भी तो रुकते हैं सकता करते। हाँ वो सकता के बहुत लोग कायल हैं, लेकिन कोई दलील नहीं है उस पर, कोई दलील नहीं है सिवाय पहला सकता। अब अहनाफ के यहाँ, अहनाफ के यहाँ सिरी नमाज हो या जहरी, किसी भी सूरत में नमाज सूरह फातिहा पढ़ना जायज़ नहीं है, उनके यहाँ हराम है, करा तहरीमिया जिसको बोलते हैं, उनके यहाँ सूरह फातिहा पढ़ना इमाम मुक्तदी के लिए हराम और नाजायज़ है। एक मनगढ़ंत हदीस है कि जो अहनाफ की है, अबू हनीफा के नज़दीक एक हदीस है जो मौजूद मनगढ़ंत है कि जो इमाम की पीछे नमाज पढ़ेगा, वो सूरह फातिहा पढ़ेगा तो उसके मुंह में आग रहेगी, लेकिन ये हदीस मौजूद मनगढ़ंत है, तो ये अहनाफ का कौल नहीं है। यानी अहनाफ ये नहीं कहते हैं कि इस तरह उसके मुँह में आग होगी, बल्कि एक हदीस है मौजूद मनगढ़ंत है और उनको मालूम नहीं है कि हदीस सही है या ज़ईफ़ है, इसीलिए अबू अहनाफ यानी अबू हनीफा की मुखालिफ हदीस क्यों होती है कि उनके पास अहदीसें बहुत कम पहुंची थी, बहुत ही कम पहुंची थी, इसकी वजह से वो अपना इज्तिहाद और क्यास करते थे, जिसकी वजह से मसाइल में ज़्यादा इख्तलाफ होता है जी, है ना। जज़ाकअल्लाह खैरा। लेकिन मौजू मनगढ़ंत है, मौजू और मनगढ़ंत है। बहरहाल ये एक दलील है, लेकिन ये मौजू मनगढ़ंत, इसको दलील के तौर पर पेश करना ही जायज़ नहीं है। लेकिन इसके अलावा जो सही दलील हैं उनकी, उनकी दलील है कि नमाज में नहीं पढ़ा जाएगा, एक तो कुरान कहते हैं कुरल कुरान फस्तमिलो वनसितु लअल्लकुम तुरहमून, एक ये दलील है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो और गौर से सुनो। तो इमाम कुरान पढ़ेगा चाहे सिरी में या जहरी में, वो कुरान पढ़ रहा है तो हमें खामोशी इख्तियार करना चाहिए, एक दलील ये है उनकी, एक दलील ये है कि इमाम के पीछे नहीं पढ़ा जाएगा। एक दूसरी दलील है अबू हुरैरा की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल एक मतलब जहरी नमाज से फारिग हुए, फिर अल्लाह के रसूल ने पूछा कि तुम लोग मेरे पीछे नमाज कुछ कुरान पढ़ते हो, तो एक आदमी का काल रजुन ना, हम के हाँ पढ़ते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया माली अकुल माली उनाजी कुरान, कि मुझे क्या हो गया है कि कुरान के अंदर मेरे तिलावत में खलत मलत हो रहा है, तशवीश मुझे आ रही है नमाज के अंदर। फिर वो कहते हैं काल फनता नासु, फिर लोग खामोश हो गए अनिल किरात मा रसूल, फिर लोग अल्लाह के रसूल के साथ नमाज में सूरह कुछ भी पढ़ते नहीं थे। फनता नास हो मिनल किरात मा रसूल, फिर लोग किरात से, ये हदीस तिर्मिज़ी मौजूद है और उसकी सनद सही है, फिर किरात से लोग बाज आ गए, किरात से लोग बाज आ गए तमाम नमाजों के अंदर। अब ये हदीस तिर्मिज़ी मौजूद है, उसकी सनद सही है, लेकिन ये कौल कि फिर कहा कि लोग किरात से बाज आ गए, किन का कौल है, ये इमाम तिर्मिज़ी ने भी जिक्र किया है दूसरों उलमा ने भी कि ये कौल इमाम ज़ुहरी का है, किन का, मोहम्मद बिन मुस्लिम इमाम ज़ुहरी का कौल है, अल्लाह अबू हुरैरा का कौल नहीं है और न ही अल्लाह के रसूल का कौल है, यानी कि साबिक कौल नहीं है, तो ये मक्तू है, तो मक्तू हज्जत नहीं है, मक्तू हज्जत नहीं है। इससे पहले हमें सही हदीस मिली कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सूरह फातिहा के अलावा तुम कुछ भी मत पढ़ो, पीछे पढ़ते हो न पढ़ो मगर सूरह फातिहा, तो इसमें जवाब है कि सूरह फातिहा पढ़ना जायज़ है, बाकी नहीं। और जो ये इस हदीस के अंदर ये है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मुझे क्या हो गया कि मुझे नमाज के अंदर तशवीश हो रही है, फिर बाद में जो जुमला है कि फिर लोग किरात से अल्लाह के रसूल के साथ नमाज पढ़ने नमाज के वक्त कुछ भी पढ़ते नहीं थे, तो ये लफ्ज़ मुद्रज है, क्या है, मुद्रज है, उसकी इंशाल्लाह बहस आएगी मुस्तरा में। एक ताबई का कौल है, इमाम ज़ुहरी का कौल है, अल्लाह के रसूल का कौल नहीं है, लेकिन मैंने सिफत सलात में देखा कि शेख अल्बानी ने जिक्र किया है कि वो अबू हुरैरा का कौल है, किन का कौल है, अबू हुरैरा का कौल है, अबू हुरैरा का ये कौल है, लेकिन अबू हुरैरा का कौल नहीं है, अक्सर के नज़दीक ये इमाम ज़ुहरी का कौल है, क्योंकि इमाम अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सूरह फातिहा को इमाम के साथ और इसी तरह मुक्तदी सब के लिए लाजम कहते थे, सब के लिए कहते हैं। उन्होंने कहा जब हदीस बयान की कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिसने नमाज़ पढ़ी उसमें सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो नमाज़ अधूरी है, नाकिस है,
तो एक आदमी ने कहा इना नकुन वरा अल इमाम, हम इमाम के पीछे होंगे तो क्या करेंगे? काल इकरा फी नफ्स, कि अपने नफ्स में पढ़ो। यहाँ पर सरात नवाज़े है कि अबू हुरैरा ने कहा कि इमाम के पीछे तुम पढ़ो, लेकिन आस्ते पढ़ो, लेकिन आस्ते पढ़ो। तो यहाँ पर कहना कि अबू हुरैरा का ये कॉल है, ये सही नहीं है, ये सही नहीं। इमाम ज़ोहरी का कॉल ज़्यादा राजी है कि इमाम ज़ोहरी का कॉल है। लेकिन बहरहाल अगरचे इमाम ज़ोहरी का कॉल हो, लेकिन वो भी एक मुहद्दिस थे, बहुत बड़े इमाम थे, और नकल कर रहे हैं कि लोग क़िरात नहीं करते थे, गोया कि ये इनका मज़हब है। इसी तरह तो ये इनकी दलील है, इनकी अहनाफ की दलील है, और उसका जवाब गुजरा। इसी तरह अहनाफ कहते हैं कुछ साहबा कराम हैं जिनसे ये मरवी है कि वो सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़ना जायज़ नहीं समझते थे। जैसे जाबिर बिन अब्दुल्लाह के बारे में है कि मन सल्ला सलातन मन रका रकातन लम यकरफिया बे उम्मिल कुरान इल्ला यकुन वरा अल इमाम, कि जिसने कोई नमाज़ पढ़ी उसमें सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो उसकी नमाज नहीं है, सिवाय ये कि इमाम के पीछे हो। तो जाबिर बिन अब्दुल्लाह, इसी तरह दूसरे साहबा कराम भी हैं, उनके यहाँ इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना ज़रूरी और लाजिम नहीं है। तो अहनाफ अकेले नहीं है, बल्कि कुछ साहबा कराम हैं जो कहते थे कि सूरह फातिहा पढ़ना इमाम के पीछे ज़रूरी और लाजिम नहीं है। तो ये इख्तलाफात गुजरे सूरह फातिहा के बारे में, इमाम के पीछे नमाज पढ़ने के बारे में। अब इसमें राजी कौल क्या है? एक कौल अब्दुल्लाह बिन मुबारक मैंने देखा और उसको मैंने इख्तियार किया है, हर कोई दलाइल के एतबार से इख्तियार कर सकता है। इमाम अब्दुल्लाह बिन मुबारक कहते हैं अना अक्रा खल्फ इमाम, मैं इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ता हूँ। लेकिन जो लोग नमाज में सूरह फातिहा नहीं पढ़ते इमाम के पीछे दलाइल की रोशनी में, तो फसलातहुम जायज़, उनकी नमाज क्या है? जायज़ है। इसी तरह लजनत दायमा का फतवा है, किसी ने सवाल किया कि हमारे यहाँ इख्तलाफ हुआ इस मसले के अंदर, खासकर सूरह फातिहा के मसले के बारे में, तो लजनत दायमा का ये फतवा है, मेरे पास है भी लेकिन मैं आपको सुना रहा हूँ। उसमें ये है कि अगर किसी ने इस फतवे को माना है कि सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़ना ज़रूरी लाजिम है, तो उस पर अमल करे, कोई हर्ज नहीं है, यही ज़्यादा राजी है उनके यहाँ, क्योंकि वहाँ ना बिलाएँ। और अगर किसी ने किसी इमाम की तकलीर की है और दलाइल की रोशनी में, उनके यहाँ भी जैसे कि गुजरा, उनके यहाँ भी दलाइल हैं और वो उसको मुदरज नहीं मानते हैं, जो गुजरा के एक लोग किरात नहीं पढ़ते थे अल्लाह के रसूल के साथ में, कहते हैं कि इमाम ज़ोहरी का कॉल नहीं है बल्कि ये अबू हुरैरा कॉल है और वो सही है, तो वो कहते हैं तो ऐसी उसमें उनकी नमाज सही है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, फला बास बिजालिक। तो कहने का मकसद क्या है कि इन मसाइल की वजह से हम आपस में इख्तलाफ ना करें, झगड़ा ना करें। हाँ, मसला आप जिसको इख्तियार करें बयान करें, उसको बयान करें। इसी तरह इमाम अहमद बिन हम्बल ने इस हदीस की ला सलात अल मलम यकरब फातिहत किताब, उसकी तावील किया है इज़ा काना वाहदहू, जब आदमी अकेले हो, अगर इमाम के पीछे है तो वो कहते हैं कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उन्होंने इख्तियार ये किया है कि पढ़ने को इख्तियार किया है। तो इस मसले के अंदर दलाइल की रोशनी में आप देखें कि अहनाफ के यहाँ भी दलाल हैं, अगरचे वो कमज़ोर हैं कुछ भी हो, लेकिन उनके पास भी दलाल हैं। तो ऐसी सूरत में आप ये नहीं कह सकते कि उनकी नमाज बातिल है। अगर आपने इख्तियार किया है कि आपकी नमाज क्या है, आप सूरह फातिहा को रुकन समझते हैं, तो ऐसी सूरत में आप अगर नहीं पढ़े तो आपकी नमाज सही नहीं है। लेकिन जो लोग दलाइल की रोशनी में कहते हैं कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा है ही नहीं, तो उनके इज्तिहाद के मुताबिक उनकी नमाज सही है। और ये बात बड़े बड़े अहमा और इमामों ने कही है, बड़े बड़े उलमाओं ने कही है, जैसे कि मैंने आपके सामने लजन दायमा का फतवा रखा, इसी तरह शेख बिन बाज़ का भी यही कॉल है, इसी तरह बड़े बड़े अहमा का। अगर इस तरह से अगर हम मसाइल हल करेंगे तो हमारे यहाँ जो आपस में इख्तलाफात होते हैं, झगड़े होते हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन कम इलमी की बिना पर और कुछ जो फ़िकी मसाइल होते हैं उनको अकीदे का नाम दे करके आपस में इख्तलाफ करना, झगड़ा करना, ये कहाँ की बात है। और ये चीज़ जैसे कि आपके सामने गुजरी कि जाबिर बिन अब्दुल्लाह से और इसी तरह दूसरे साहबा कराम से भी मरवी है कि वो इमाम के पीछे सूरह फातिहा को पढ़ना जायज़ नहीं समझते थे। इसी तरह आपके शेख अल्बानी रहमतुल्लाह, जो हमारे और आप सबके इमाम हैं, वो भी कहते थे कि इमाम के पीछे जहरी नमाज में सूरह फातिहा पढ़ना मंसूख हो गया है। तो क्या आप शेख अल्बानी की नमाज को बातिल कहेंगे? नहीं, उनका अपना इज्तिहाद है, उनका अपना। और उनकी यहाँ एक हदीस है, एक मिनट, वो हदीस ज़ईफ़ है, सख्त ज़ईफ़ है, तकरीबन 8 साहबा कराम से मरवी है लेकिन ज़ईफ़ है। लेकिन शेख अल्बानी की यहाँ, वो एक मुहद्दिस थे, इज्तिहाद करते हैं, उनके यहाँ वो हसन है, मन कान लो इमाम फ़िरातुल इमाम किरातुल लहू, जिसका कोई इमाम हो तो इमाम की किरात उसके लिए किरात है। और ये हदीस शेख अल्बानी के यहाँ सही है, और अहनाफ की एक दलील ये भी है, अहनाफ की दलील एक ये भी है, लेकिन ये दलील इमाम बुखारी कहते हैं कि साबित नहीं है, इमाम नवी कहते हैं कि सही नहीं है, बहुत सारे उलमा ने
कहा कि ये सही नहीं है, लेकिन बहरहाल उलमा अनाफ ने इसको सही माना है, इसी तरह शेख अल्बानी ने इसको सही माना है। तो ऐसी सूरत में अगर आप इस तरह से मसाइल को छेड़ेंगे तो क्या होगा कि आप आपस में इख्तलाफ कर, लेकिन आप अपने दलाइल के मुताबिक जो आपके यहाँ राजे है उसको जिक्र कीजिए और उस पर अमल कीजिए और उसी को बताइए कि यही मेरे नज़दीक राजे है। लेकिन जो दूसरा मसला इख्तियार क्या है, आप उसकी इबादत को अपने इख्तियार के मुताबिक उसकी बात नहीं कर सकते हैं। जैसे कल मैंने एक मिसाल पेश की थी कि इमाम शाफी के यहाँ सूरह फातिहा के अंदर बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की आयत है, सूरह फातिहा की आयत है। आप अगर अरबी कुरान देखेंगे यानी सऊदी जो छपा है सऊदी में, तो उसमें बिस्मिल्लाह पर नंबर एक आयत दिया हुआ है, बिस्मिल्लाह पर नंबर एक आयत दिया हुआ है, यानी सूरह फातिहा की बिस्मिल्लाह आयत है। उलमा के अंदर इख्तलाफ है कि बिस्मिल्लाह क्या हर सूरत की आयत है या नहीं। अक्सर के नज़दीक बिस्मिल्लाह एक मुस्तकिल आयत है लेकिन हर सूरत की आयत नहीं है, सिवाय सूरह नमल की आयत का एक जुज़ है, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो वो एक आयत का टुकड़ा है। लेकिन सूरह फातिहा के बारे में उलमा का इख्तलाफ है कि वो सूरह फातिहा की आयत है कि नहीं बिस्मिल्लाह। तो इमाम शाफी के यहाँ वो सूरह फातिहा की आयत है, एक नंबर नंबर एक पर वो आयत है, और दूसरे उलमा के यहाँ वो सूरह फातिहा की आयत नहीं है। तो ऐसी सूरत में अगर इमाम शाफी के यहाँ वो सूरह फातिहा की आयत है और सूरह फातिहा पढ़ना नमाज के अंदर इमाम शाफी के नज़दीक इमाम हो या मुक्तदी फ़र्ज़ और लाजमी है, तो क्या है उनके यहाँ सूरह फातिहा के साथ बिस्मिल्लाह पढ़ना ज़रूरी है। लेकिन अगर आपने ये इख्तियार किया कि बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की आयत नहीं है, सूरह फातिहा की आयत नहीं है, और आपके यहाँ भी कि सूरह फातिहा पढ़ना नमाज के अंदर रुकन और फ़र्ज़ है, लेकिन आपने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी, तो आपकी नमाज हुई ना हुई, हो गई नमाज, क्योंकि बिस्मिल्लाह मुस्तकिल आयत है, वो सूरह फातिहा की आयत नहीं है। बगैर सूरह फातिहा के सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह पढ़ना नमाज के अंदर जायज़ है, मुस्तहब है, लेकिन रुक नहीं है सिवाय शाफियों के नज़दीक। तो ऐसी सूरत में सूरह फातिहा की आप रुक बिस्मिल्लाह को आयत नहीं समझते हैं तो आपकी नमाज सही हो गई, आप रुकन समझते हैं लेकिन आप बिस्मिल्लाह को आयत नहीं समझते हैं। तो इसी तरह से ये मसाइल, इसी तरह से ये मसाइल, वरना ये शाफी आपको ये कहेंगे कि आपकी नमाज बातिल है क्योंकि आपने सूरह फातिहा की एक आयत छोड़ दी, एक आयत को छोड़ दिया, और सूरह फातिहा की अगर आधा पढ़ेंगे आयत छोड़ के पढ़ेंगे नमाज नहीं होगी, पूरी सूरह फातिहा पढ़ना ज़रूरी है। तो इसी तरह ये भी मसाइल है, इस तरह और बहुत सारे मसाइल भी हैं। जिस तरह से एक मसला है जो मशहूर है, रमज़ान में हर साल मसला पेश आता है, अनाज निकालेंगे या कीमत निकालेंगे। सही हदीसों में क्या है, अनाज है। फ़रद रसूल सा मिन तामिन, अल्लाह के रसूल ने ज़कातुल फ़र्ज़ फ़र्ज़ की, एक सा खाने में से, अनाज में से, तो अनाज है जो अल्लाह के रसूल के यहाँ मौजूद था, या कोई भी जो अनाज है वो भी जायज़ है। अक्सर जमहूर उलमा के नज़दीक तो अल्लाह के रसूल के ज़माने में लोग अनाज निकालते थे, बाद में भी अनाज निकालते थे। अब अहनाफ के यहाँ अनाज की जगह पर कीमत निकालना जायज़ है, लेकिन कहीं भी हदीस में अनाज बिन जबल का एक असर है जो इमाम बुखारी ने जिक्र किया है, वो मुनक़ते है। तकरीबन ताउस अन मुआज, कि अल्लाह के मुआज गए यमन में तो उनसे कहा कि तुम अनाज की जगह पर कपड़ा दे दो, तो साहबा कराम के लिए आसान होगी, लेकिन वो असर मुनक़ते है। इमाम बुखारी कीमत निकालने को जायज़ कहते हैं। और भी दलील है कि अगर इंसान के पास एक किस्म का ऊँट ना तो उसकी जगह पर, और उससे कम का है तो उसकी जगह पर वो 20 दिनार देगा या दो बकरियां देगा, तो उसमें एक किस्म ज़कात न होने की बिना पर वो 20 दिनार देगा। तो कहते हैं कि कीमत यहाँ दी गई तो वो जायज़ समझते, इस तरह आना भी। लेकिन इमाम अहमद और दूसरे उलमा कहते हैं कि अनाज ज़कातुल फ़ितर में देना जायज़ नहीं है, चाहे ये कीमत जायज़ नहीं है, अगर आपने कीमत दी तो आपकी ज़कातुल फ़ितर सही नहीं होगी, यानी वो अदा नहीं हुई। तो क्या आपने भी अहादीसों की मुखालफत की, जो कुछ उलमा कहते हैं कि उसकी ज़कातुल फ़ितर अदा ही नहीं होगी, लेकिन आपने अपने इज्तिहाद के मुताबिक, जैसे इमाम बुखारी का इज्तिहाद है, अहनाफ का, इसी तरह इब्न तैमिया भी कहते हैं कि ज़रूरत वक्त देना जायज़ है, तो आपके अपने इज्तिहाद के मुताबिक अल्लाह आपको सवाब देगा। लेकिन क्या दूसरे कहेंगे कि आपकी ज़कात बातिल हो गई, ज़कातुल फ़ितर, अगरचे बयान करने वाला बयान करे कि भाई ज़कातुल फ़ितर अनाज ही दी जाएगी, जैसे कि हदीस में है, जैसे कि सहाबा कराम कहते हैं हम वही निकालेंगे जो अल्लाह के रसूल के ज़माने में निकालते थे। लेकिन मसाइल की रोशनी में, इज्तिहाद की रोशनी में एक मसला अलग हो जाता है। तो यहाँ पर आपने अहनाफ की मुआफ़त की, अनाज
कि जगह पर कीमत निकालना अनाज के जायज़ है, अफजल ये है कि अनाज दिया जाए लेकिन कीमत जायज़ है, और आप भी वही काम करते हैं, आप भी वही काम करते हैं, और हदीसों में अनाज का कहीं जिक्र नहीं है। जैसा कि कुर्बानी में क्या आप पैसा देंगे? नहीं, कुर्बानी करेंगे, पैसा देना जायज़ नहीं है। लेकिन बहरहाल ये मसला मुख्तलफुल फी है, इसके अंदर इख्तलाफ है। तो इसी तरह जिस तरह से आप कीमत निकालने को, हालांकि हदीस में कीमत का जिक्र नहीं है, इसके बावजूद भी आप ज़कातुल फ़ित्र में कीमत देते हैं, अपने शेख इब्न तैमिया के फतवे के मुताबिक या बुखारी के मुताबिक या अनाब के मुताबिक, लेकिन आप देते हैं। लेकिन ऐसी सूरत में इज्तिहाद के मुताबिक आपका मसला, उम्मीद है कि अल्लाह आपको सवाब दे। लेकिन जो दूसरे उलमा कहते हैं कि नहीं, अनाज के अलावा कोई चीज़ निकालना जायज़ नहीं है, तो उनका भी मसला बरहक़ और सही है।